हेलो दोस्तों, आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट जो शिफ्ट फर्स्ट को कैंसिल हुए थे 12 अगस्त 2022 को, उनका रीशेड्यूलिंग एग्ज़ाम डेट आ चुका है जो है 27/8/2022 को। जिन भी कैंडिडेट का शिफ्ट फर्स्ट में था 12 अगस्त को, उनका एग्ज़ाम अब 27 अगस्त 2022 को लिया जाएगा, जिनके लिए सिटी इंटीमेशन लिंक आपको 19/8/2022 को प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो आप के लिए एक सुनहरा मौका आ चुका है टाइपिंग टेस्ट में, क्योंकि आपको 15 दिन का वक्त मिल चुका है, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है आप लोगों के लिए, क्योंकि आपको पता चल चुका है कि टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा और आप उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आप सभी को आने वाले एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, और हम चाहते हैं कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छे से हो और आप पास करते हैं। ये आप देख 16 अगस्त को नोटिफिकेशन आ चुकी है दोस्तों। आपको एक बार फिर से बेस्ट ऑफ लक एंड थैंक यू ऑल।